चौथे नंबर पर मेरी वॉइस जो है दूसरे तक पहुंच पा रही है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस सेटिंग का उपयोग करके आप भी अपने मोबाइल के माइक और साउंड प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप सभी को पबजी मोबाइल में एक माइक ग्लिच देखने मिल रहा होगा। आपकी आवाज़ किसी और तक और किसी और की आवाज़ आप तक नहीं पहुंच पा रही होगी और इसका सोल्यूशन निकालने के लिए आप बहुत सारी ट्रिक अपना चुके होंगे, लेकिन इस परेशानी से आप छुटकारा नहीं पा रहे। तो दोस्तों, वीडियो को आगे तक देखते रहिए। मैं बताने वाला हूं आपको माइक सोल्यूशन पबजी मोबाइल के बारे में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको आना है अपनी मोबाइल सेटिंग में। मोबाइल सेटिंग ओपन करने के बाद आप सबसे ऊपर देख पा रहे होंगे सर्च बार का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पास। यहाँ पास आप सर्च करेंगे प्राइवेट DNS, प्राइवेट DNS। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पास हमारे सामने आ गया प्राइवेट DNS। इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखिए सबसे नीचे यहाँ पास आपको दिखेगा प्राइवेट DNS लिखा। तो यहाँ पास आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पास ऑटोमेटिक का ऑप्शन सेलेक्ट है। तो यहाँ पास आपको जो है प्राइवेट DNS प्रोवाइडर होस्ट नेम सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पास आपको होस्ट नेम DNS.Google टाइप करना होगा और सेव करना होगा। ध्यान रखिए दोस्तों, आपको यहाँ पास स्पेस बिल्कुल नहीं देना है और आप यहाँ सेव कर दीजिएगा। और सेव करने के बाद आप पबजी मोबाइल ओपन कीजिएगा। जो सेटिंग के बारे में आपको बताया हूँ मैं, वो 100% आपके मोबाइल में वर्क करेगी। आप ट्राई करके देखिएगा। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारा पबजी मोबाइल डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पास आप देख पा रहे हैं कि क्लियरली चौथे नंबर पर मेरी वॉइस जो है दूसरे तक पहुँच पा रही है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस सेटिंग का उपयोग करके आप भी अपने मोबाइल के माइक और साउंड प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड, आपको कैसी लगी ये वीडियो? आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो आप शेयर करें और लाइक करें और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें जो इस परेशानी का सामना कर रहे हैं। फ्रेंड्स, यही था इस वीडियो में।